वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, बहुत ही ज़रूरी सूचना है। क्योंकि आजकल जो सर्दी का मौसम है और बच्चों को कफ सिरप ना पिलाएं, स्पेशली यानी कि 2 साल के बच्चों तक जो है ना कफ सिरप पिलाएं ना, क्योंकि एमपी में कफ सिरप पिलाने से 10 बच्चों की मौत हो चुकी है। ठीक है, तो मेरे वीडियो बनाने का यही मीनिंग है कि आप 2 साल तक के बच्चों को कफ सिरप ना पिलाएं, और 5 साल तक के बच्चे को अगर पिलानी होगी तो अपनी लिमिट में पिलाएं। ठीक है, थैंक यू।